आपको कैसे हैं तो उम्मीद करना कि स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बहुत अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं आप सब, हमने आज वीडियो शूट करने आए हैं छत पे। तो आप सब जरूर वीडियो देखिए, शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। और देख सकते हैं अभी हम लोग सीढ़ी पर खड़े हैं, ठीक है। तो आप सब वीडियो देखिए और शेयर कीजिए, सपोर्ट कीजिए और लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और जितना नहीं आप सब शेयर कीजिएगा, वीडियो सपोर्ट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक। और बताइएगा जरूर कि आप सब कहाँ से हैं, ठीक है। तो फ्रेंड ऐसा ही आप सब बना रहिए हमारा ब्लॉग चैनल में। आप सबके ढेर सारा शुक्राना। फिर हम मिलते हैं और वो सबसे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए आप सबके बाय बाय फ्रेंड। तो ऐसे ही आप सब बना रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आप सबके बाय बाय, लव यू।